फूलों की कोमल पंखुड़ियां बिखरें जिसके अभिनंदन में मकरंद मिलाती हूँ अपना स्वागत के कुमकुम चंदन में। कोमल किस लय मरमर रव से जिसका जय घोष सुनाते हो जिसमें दुख सुख मिलकर मन के उत्सव आनंद मनाते हो। उज्ज्वल वरदान चेतना का सौंदर्य जिसे सब कहते हैं जिसमें अनंत अभिलाषा के सपने सब जगते रहते हैं। मैं उसी चपल की धाती हूँ गौरव महिमा हूँ सिखलाती ठोकर जो लगने वाली है उसको धीरे से समझाती। मैं देव सृष्टि की रति रानी निज पंच बाण से वंचित हो मन आवर जना मूर्ति दीना अपनी अपेक्षी संचित हो। अवशिष्ट रह गई अनुभव में अपनी अतीत असफलता सी लीला विलास की खेद भरी अवसाद मई श्रम दलता सी। मैं रति की प्रतिकृति लज्जा हूँ मैं शालीनता सिखाती हूँ मतवाली सुंदरता पग में नूपुर सी लिपट मनाती हूँ। लाली बन सरल कपोलों में आंखों में अंजन सी लगती कुंचित अलकों सी घुंघराली मन की मरोर बन कर जगती। चंचल किशोर सुंदरता की मैं करती रहती रखवाली वह हल्की सी मसलन हूँ जो बनती कानों की लाली। हाँ ठीक परंतु बताओगी मेरे जीवन का पथ क्या है इस निविड़ निशा में संस्कृति की आलोकमयी रेखा क्या है। यह आज समझ तो पाई हूँ मैं दुर्बलता में नारी हूँ अवयव की सुंदर कोमलता लेकर मैं सबसे हारी हूँ। पर मन भी क्यों इतना ढीला इतना ही होता जाता है घन श्याम खंड सी आँखों में क्यों सहसा जल भर आता है। सर्वस्व समर्पण करने की विश्वास महातरु छाया में चुपचाप पड़ी रहने की क्यों ममता जगती है माया में। आया पथ में तारक दीप्ति सी मिल मिल कर में की मधुलीला अभिनय करती क्यों इस मन में कोमल निरीहता क्रम लीला। निस्संबल होकर फिरती हूँ इस मानस की गहराई में चाहती नहीं जागरण कभी सपने की इस सुदुराई में। नारी जीवन का चित्र यही क्या विकल रंग भर देती हो अस्फुट रेखा की सीमा में आकर कला को देती हो। भुकती हूँ और ठहरती हूँ पर सोच विचार न कर सकती पगली सी कोई अंतर में बैठी जैसे अनुदिन बकती। मैं जब भी तोलने का करती उपचार स्वयं तुल जाती हूँ भुजलता फंसा कर नर तर से झूले सी झोंके खाती हूँ। इस अर्पण में कुछ और नहीं केवल उत्सर्ग छलकता है मैं दे दूँ और न फिर कुछ लूँ इतना ही सरल झलकता है। क्या कहती हो ठहरो नारी संकल्प आश्रुजल से अपने तुम दान कर चुकी पहले ही जीवन के सोने से सपने। नारी तुम केवल श्रद्धा हो विश्वास रजत नग पग तल में पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। देवों की विजय दानवों की हारों
का होता युद्ध रहा, संघर्ष सदा और अंतर में जीवित रह नित्य विरुद्ध रहा। आंसू से भीगे अंचल पर मन का सब कुछ रखना होगा, तुमको अपनी स्मृति रेखा से यह संधि पात्र लिखना होगा, यह संधि पात्र लिखना होगा, यह संधि पात्र लिखना होगा, यह संधि पात्र लिखना होगा।